आने वाले समय में अभी 2025 में भी बहुत सारी विपत्तियां आने वाली हैं, प्रॉब्लम आने वाली हैं। और प्रभु के आत्मा ने मुझे कहा कि 2025 से शुरू हो जाएगा, हो सकता है 2026 तक। 2025 और 26 में मुंबई में बड़ी बड़ी बिल्डिंगें गिर जाएंगी, लोग वहाँ से गायब होने लगेंगे, मुंबई छोड़ने लगेंगे। बड़े बड़े फिल्म स्टार, बड़े बड़े लोग, उनको पता लगने लगेगा कि मुंबई के नीचे धरती सरकती जा रही है। भूकंप आएंगे, बाढ़ आएंगे, डूब जाएंगे कई इलाके, प्रॉब्लम आएंगी। और फिर कह रहा हूँ, चेतावनी दे रहा हूँ, 2025 मुंबई, निकल जाओ उधर से, जो जा सकता है निकल जाओ, लेकिन जो प्रभु का भय मानते हैं वहीं टिके रहो। आने वाले समय में अभी 2025 में भी बहुत सारी विपत्तियां आने वाली हैं, प्रॉब्लम आने वाली हैं। और प्रभु के आत्मा ने मुझे कहा कि 2025 से शुरू हो जाएगा, हो सकता है 2026 तक। 2025 और 26 में मुंबई में बड़ी बड़ी बिल्डिंगें गिर जाएंगी, लोग वहाँ से गायब होने लगेंगे, मुंबई छोड़ने लगेंगे। बड़े बड़े फिल्म स्टार, बड़े बड़े लोग, उनको पता लगने लगेगा कि मुंबई के नीचे धरती सरकती जा रही है। भूकंप आएंगे, बाढ़ आएंगे, डूब जाएंगे कई इलाके, प्रॉब्लम आएंगी। और फिर कह रहा हूँ, चेतावनी दे रहा हूँ, 2025 मुंबई, निकल जाओ उधर से, जो जा सकता है निकल जाओ, लेकिन जो प्रभु का भय मानते हैं वहीं टिके रहो।
आप सभी को जेएमसी की दोस्तों, मेरा नाम है रोहित कुमार। आप देख रहे हैं द इशू इंस्पायर चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी लोगों के बीच में लेके आ चुका हूं प्रोफेट बेजिंदर जी मिनिस्ट्री की वीडियो। दोस्तों आपने वीडियो में देखा होगा कि उनकी बेटी एकता ने कितना बड़ा चमत्कार कर दिया। और दोस्तों उन जिससे कि जब से प्रोफेट बेजिंदर जी जेल गए हैं दोस्तों, तब से उनकी मिनिस्ट्री को संभालने वाली उनकी बेटी और उनके बड़े भाई रविंद्र थे दोस्तों। और दोस्तों उनके जितने भी टीम मेंबर जो चर्च के, वो सभी लोगों ने मिल कर के आज उस चर्च को संभाल रखा है। और दोस्तों जितने मेरे मसीह भाई बहन हैं, आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को जा कर के देखो, क्योंकि वो एक प्रोफेट यानी कि एक भविष्यवक्ता की बेटी के नाते उसने आज एक चमत्कार कर दिया है। एक बहन के जीवन में एक नई रोशनी ला दी है। एक प्रभु का वचन कहता है कि जो भी व्यक्ति अपने जीवन में प्रभु के बताए हुए मार्ग पे या प्रभु के बताए हुए वचनों पे अपने जीवन को व्यतीत करता है, तो मेरे प्रियो प्रभु उसको बहुत सारी समस्याओं से और बहुत सारी दिक्कतों से और बहुत सारी प्रॉब्लमों से प्रभु उसको बचाता है, उसको आज़ाद करता है, उसके जीवन के सारे बंधनों को तोड़ देता है। तो जितने मेरे मसीह भाई बहन हैं, सभी लोगों से कहना चाहता हूँ आप लोग वीडियो को फुल वॉच करो, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो हमारे